अस्सलाम वालेकुम। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सीमा इमरान। आज हम रिव्यू लेकर आए हैं अपने ज़बरदस्त सी लव नेचर फैमिली में से जो है हम एक सेट लेकर आए हैं और उसकी जो है हम बात करेंगे स्किन केयर रूटीन पर कि उसे किस तरह से फॉलो कर सकते हैं और इस सेट के क्या बेनिफिट हैं, किस एज पर और कौन से स्किन टाइप को प्रोडक्ट रिकमेंड की जा सकती है। आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ कॉज जो वेदर है वो थोड़ा सा विंडी वेदर हो रहा है और विंटर भी हमारा ऑलमोस्ट आ ही चुका है, तो बहुत ज़्यादा हमें नीड होती है इस वेदर के अंदर जो है हमारी स्किन हाइड्रेट हाइड्रेट करे, ठीक है। हाइड्रेटिंग प्रोडक्ट्स की हमें बहुत ज़्यादा नीड होती है, तो हम आपको जो इस पिक्चर में नज़र आ रहा है हमारे पास ज़बरदस्त सा लव नेचर का मौजूद है, लव नेचर का सेट